बीते कुछ हफ्तों से गर्मी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और बारिश है कि अच्छे दिनों की तरह आने का नाम ही नहीं ले रही है, जिससे सबकी मतलब कि सबकी हालत खराब हो रही है। और इससे हम कर भी क्या सकते हैं भाई। लेकिन हमारी धरती पर कुछ अल्ट्रा प्रो लीजेंड आदमी मौजूद हैं और उन्हीं व्यक्तियों में से एक है सुनील यादव, जो कि उत्तर प्रदेश के गोंडवा जिले में है। और ये भी दिन प्रतिदिन बढ़ती गर्मी और बारिश न होने से परेशान थे बेचारे। और एक दिन इनकी ठनक गई और फिर इन्होंने बारिश के करता धरता यानी इंद्रदेव पर ही केस ठोक दिया कि ये टाइम पर बारिश नहीं करवा रहे हैं, इन पर कार्रवाई करो भाई। और तहसील में जमा करा दी और तहसीलदार भी फुल मौज में उस अर्जी को डीएम के पास फॉरवर्ड कर दिया और आश्वासन दिया जल्दी आपकी शिकायत का समाधान होगा। कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी